बुखार खांसी की टेबलेट रखी हुई है। 100 में से एक बंदा तो आएगा जो मुझे लेके जाएगा आगे तक। अभी तक मुझे मेरी जर्नी में सिर्फ एक ट्रक वाला मिला है, मुझसे तो काला हो ही रहा है, लेकिन उसकी सही सर ने बोला कि चाय पी लेते हैं और फिर चलते हैं आगे, क्योंकि आज ये रही हमारी चाय। ये कर्नाटक, तमिलनाडु, उड़ीसा। हाँ, टेबलेट वगैरह लेनी चाहिए? टेबलेट नहीं, टेबलेट रखी हुई है, बस एक मूव दे दो। बस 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 बस। थैंक यू सो मच। तो अभी जा रहे हैं सर हमें छोड़ने के लिए हाईवे पे। उन्होंने अपना हॉस्पिटल भी दिखाया और सारे लोग बहुत अच्छे थे। ये दिखा रहा है भावनगर 165 किलोमीटर। सब लोगों ने बोला कि यार खाना खा लो, खाना खा लो, लेकिन पेट में कि एक्चुअली मुझे ज़रूरत भी थी, तो उन्होंने दिया कि रख लो।